आप सभी का मेरा नमस्कार और इन्फो इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक कार टैप है। इसकी वायरिंग करने में आपको बहुत सारी समस्या आती हैं। आपको पता नहीं रहता कि ये वायरिंग कैसे की जाती हैं। अगर आप पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन जरूर करें और घंटी पर क्लिक जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। ये कार टैप की वायरिंग है। वायरिंग कैसे करनी है, कहीं आपने गलत तो नहीं की है, इसको लेके मैं थोड़ा सा वीडियो बनाया है। आपको पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना। ये इसके टैप के आउटपुट सेक्शन है जो सप्लाई और ये सभी हैं। इसके साथ में ये सप्लाई, ये ब्लैक वायर है जो नेगेटिव सप्लाई है जो बैटरी के माइनस पॉइंट पे लगती है। ये टैप को चलाने के लिए ये सप्लाई ज़रूरी है। इसके साथ ही ये दूसरा आपको मैं बता देता हूँ, दूसरी सप्लाई ये रेड जो अंदर के जो सिस्टम है उसके लिए ये चलाने के लिए है, ताकि ये जो सिस्टम ट्रांसपोर्ट पे अंदर जो सेक्शन काम करता है उसके लिए है। साथ में ये येलो वायर है, ये भी सप्लाई के हैं। आपको रेड और येलो सप्लाई में लगाना है और ब्लैक वायर आपको ग्राउंड में लगाना है, यानी माइनस सप्लाई है। और रेड और येलो है वो प्लस सप्लाई है। इसके साथ में दूसरी जो ये वायर निकली हुई है वो स्पीकर की है। एक बार ये आगे का फ्रेम देख लीजिए, ऐसी कैप है। अगर आपके पास में भी ऐसी कैप हो तो इसकी सप्लाई है। साथ में ये तीनों, ये रेड और वाइट दो आरसी सॉकेट निकलते हैं, वो आउटपुट सेक्शन है और साथ में एंटीना है। और ये स्पीकर की सप्लाई है, अलग अलग लेफ्ट राइट उसके लिए। जैसे गाड़ी के अंदर पीछे के भाग में 2 स्पीकर लगे हुए हैं, गाड़ी के आगे के भाग में 2 स्पीकर लगे हुए हैं। ये स्पीकर के साथ में रेड और येलो आपको पावर सप्लाई को दोनों एक जगह पे ही आपको जॉइंट करना है। ये माइनस सप्लाई है, ये आपको ग्राउंड बॉडी में दो या कहीं भी दो। ये ऑटो एंटीना है, ये इसको आपको ऐसा ऑटो लगेगी, वो सिटी में काम में आता है, टाउन एरिया में ये नहीं आता है। ये ऐसा डायग्राम है, एक बार आप डायग्राम पर भी नज़र डालें। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो ये वायरिंग का ध्यान रखें, ये डायग्राम देख लें। डायग्राम के अंदर पूरा लिखा हुआ है। ये आपको मैं वापस रिपीट कर लेता हूँ। ये ग्राउंड की ब्लैक वायर है। एसीसी का मतलब ही ये है कि रेड वायर ये भी सप्लाई है। बैटरी प्लस येलो ये भी सप्लाई है। रेड और ब्लैक रेड और येलो दोनों वायर एक है। इसके साथ में ब्लू है वो ऑटो एंटीना है, इसका कोई ख़ास काम नहीं रहता है। साथ में ये स्पीकर के आउटपुट सेक्शन है जो आप अच्छी तरह देख सकते हो। इसमें एफएम का भी सेट इंस्टॉल है। आजकल कार टैप में सभी आते हैं। इसके साथ में बता देता हूँ आपको, वाइट और वाइट ब्लैक ये लेफ्ट स्पीकर, ग्रे व ग्रे ब्लैक राइट स्पीकर, ग्रीन वो ग्रीन ब्लैक लेफ्ट स्पीकर और पिपल ब्लैक राइट स्पीकर हैं। आपको ये जानकारी ज़रूर रखनी है कि आगे के भाग में अगर आपके पास में सवारी बैठी और पीछे का साउंड आपको बंद करना है तो आप लेफ़्ट राइट नहीं लगाओगे तो आपका ये साउंड सिस्टम गड़बड़ाएगा। इनसे आप राइट को अलग रखें और लेफ़्ट को अलग रखें ताकि आपको मान लो कोई डिस्टर्ब नहीं हो, आपकी कोई गाड़ी के अंदर बैठा हो तो। इस बात का आप पूरा ध्यान रखें ताकि गाड़ी के 2 सेक्शन अलग अलग रखें ताकि किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो। और साथ ही अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन ज़रूर करें। इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का खूब खूब धन्यवाद।